भैया आपका नाम क्या है? राहुल ठाकुर नाम है मेरा। सभी को नमस्कार। मैं देहवानी ग्राम से हूँ, पोस्ट कररांजी, तहसील केवलारी, जिला सिवनी। तो हमारे यहाँ गेहूँ लगती थी पहले। अब इस बार हमने मक्का लगाए हैं। क्या है, गेहूँ से उत्पादन इसका बहुत अच्छा है, इसलिए गेहूँ में 20-22 तक एवरेज जाता था, इसका 30 तक चले जाता है एवरेज। इसलिए और पानी के थोड़े से अभाव के कारण भी मक्का इस बार लगाया जा रहा है, और रेट में भी थोड़ा फर्क है, इसलिए। तो भैया आप जो मक्का लगा रहे हैं, इसमें आपको आगे चल के ऐसी क्या चुनौती आ सकती है? पानी ज्यादा लगता है गेहूँ में इससे? हाँ, थोड़ा सा गेहूँ की तुलना में पानी इसमें? हाँ, ज़्यादा थोड़ा सा लगता है, ज़्यादा भी नहीं लगता है, 1-2 पानी बस लगता है। 1-2 पानी हाँ। ज्यादा लगता है। हाँ। तो गेहूं से ज़्यादा लगता है, यदि मतलब पानी इसमें करीब 7 पानी लगते हैं। जैसे गेहूं में अपन 4 पानी देते हैं, तो इसमें वही 7 पानी लगता है इसमें। और यदि एक